दोस्तों, मोबाइल डॉक्टर में आपका स्वागत है। हमारे पास आज एक S23 अल्ट्रा आया था जो कि डेड कंडीशन में था। अब डेड कंडीशन से फुल ऑन वर्किंग कंडीशन में आ गया। कंडीशन आप चेक कर सकते हैं। किसी भी फ्लैगशिप फ़ोन के लिए, चाहे आईफोन हो चाहे कोई भी सैमसंग का फ़ोन हो, किसी भी फ्लैगशिप फ़ोन के लिए, किसी भी फ़ोन के लिए संपर्क करें मोबाइल डॉक्टर को। ऐसे काम के लिए संपर्क करें मोबाइल डॉक्टर को। थैंक यू।